कल ही एक दोस्त ने अपनी रील दिखाई। साउंड इफेक्ट्स तो धड़ाधड़ ऐसे लगे होते कि कहीं भी कुछ भी चिपका दिया हो, पर कुछ तो गलत था। वीडियो एंगेजिंग होने के बजाय थोड़ी मेसी लग रही थी। तो आओ तो हम बताता हूँ कि साउंड की प्लेसमेंट कहाँ और किस चीज पे करनी चाहिए। तो प्रॉब्लम क्या थी, उसने साउंड इफेक्ट हर जगह चिपका दिए थे, जहाँ जरूर नहीं थी वहां पे भी, और जहाँ इम्पैक्टफुल लगाना था वहां पे लगा ही नहीं थी। तो चलो तुम्हें साउंड इफेक्ट की इम्पोर्टेंस समझाता हूँ। फर्स्ट, रील के स्टार्टिंग में जब तुम्हें वीडियो एंगेजिंग बनानी हो तो राइजर जैसे साउंड इफेक्ट तुम यूज कर सकते हो स्टार्टिंग में। सेकेंड पॉइंट, जब तुम कोई रील में शॉकिंग पार्ट रिवील करते हो तब। थर्ड पॉइंट, जब तुम रील को एंड कर रहे हो तब, ताकि रील पंची लग सके। अब बिना सोच समझ के साउंड इफेक्ट यूज करना बंद कर दो और उसकी सही प्लेसमेंट चूज करो। तो अगली बार साउंड इफेक्ट लगाते वक्त सोचो कि क्या ये इफेक्ट मूवमेंट एनहेंस कर रहा है या नॉइस क्रिएट कर रहा है। सही प्लेसमेंट का मैजिक ट्राई करके देखो।